कृष्णा कुमार टाइल्स में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज की वीडियो में बताएंगे कि एक किचन स्लैब का होल बीट कैसे करते हैं। काफी प्लम्बर मिस्त्री को बोला जाता है बीट करने के लिए, तो लोगों को मालूम ही नहीं होता है। टाइल्स मिस्त्री भी नहीं ऐसा करता है बीट मारने का ग्रेनाइट में। तो आज यही हम जानकारी देंगे कि बीट कैसे मारे। देखिए, बीट आता है मार्केट में, कहीं भी जाइएगा तो बोलिएगा हमको ग्रेनाइट छेदने वाला बीट चाहिए, तो कोई भी दे देगा। यहाँ पे हमको मार्किंग कर दिए हैं और हमको होल करना है। तो कैमरामैन को बोलेंगे यहाँ से नजदीक दिखाइए। देखिए दोस्तों, आपको मशीन कंट्रोल में कर लेना है और जहां मार्क है